Hi guys, so the next 7 days are going to be really, really important for you if you really want to make it to your top three college, and I'm going to tell you why they are important to you. See, the first of all, you need to understand that as far as the competition is concerned, right, by now, a lot of people have already given up. They're like, yaar, nahi hoga mera, JB to nahi hoga mera, KJ nahi hoga, kuch nahi hoga, now, okay, fine. So maybe, you know, they have some plan B in place. So now is the time that, you know, a lot of people will try really, truly hard to stay in the competition. And trust me, whatever you have done in last 6 months, 3 months, 2 months, whatever, next 7 days are going to be so bloody important, because now we are close to your dream college. Now we are close to the D-Day, right? So if you are now get little bit lazy, you know, thoda sa kind of a lousy attitude, it might cost you. So agle 7 din, keep your motivation quite higher. Agle 7 din, the only thing that you have to do is practice, practice and practice. Trust me, motivation बोलने के लिए बोल रहा हूँ, बट यार ट्रस्ट मी, 7 दिन जब होते हैं तब लिटरली प्रेशर आता है, नर्वसनेस आती है, मॉक का स्कोर वगैरह देखिए, फ्रेंड्स का थोड़ा सा प्रेशर बिल्डअप होने लगता है. बट हाउ डू यू किल दैट? द ओनली थिंग दैट यू गॉट टू डू इज practice, practice and practice. See, here is an example. See, maybe in the morning, like when you get up, right, you have no intention to get up, you have no mood, no motivation to get up, but you still kind of, you know, try to force yourself, you get up, you kind of, you know, brush, get your body in place, and then eventually your day kick start. So maybe now aapko aisa lagega ki yaar chhodna nahi hoga, jaane de, itna cut off hai, itna competition hai, but what you have to do is you just have to practice, practice and practice. That's it. You don't even need motivation for that. The moment you are in that practice zone, maybe 3 hours, 4 hours, 5 hours, you will pick yourself up, right? So pehli cheez hai aapko practice karni hai. Dusri important cheez hai, 7 days mein aapko kya karna hai. Now yahan pe ek cheez bahut maine rakhegi ki yaar next 7 days you have to work smartly, plus you have to work a bit hard also, because 7 days are going to be now really important to CET. So what needs to be done? फर्स्ट ऑफ ऑल, पेन पेपर लेके बैठो. पहली चीज आपको करनी है, यू हैव टू प्लॉट आपका स्ट्रॉन्ग एरिया, ओके, और आपका वीक एरिया, कि भाई मुझे क्या अच्छे से आता है और मुझे क्या अच्छे से नहीं आता. जब मैं वीक एरिया की बात करता हूं, इसमें आपका बाइफोकेशन होगा. वीक एरिया, समथिंग दैट आई कैन इंप्रूव आउट ऑफ माई वीक एरिया, समथिंग दैट आई कैन नॉट इंप्रूव आउट ऑफ माई वीक एरियाज. ओके, तो यहां पे आपको देखना है कि मेरी इंप्रूवमेंट कहां हो सकती है. फ्रॉम माय साइड आई एम टेलिंग यू, डू नॉट ट्राई टू इंप्रूव द बिलो एरियाज, बिकॉज इट टाइम कंज्यूमिंग है एंड दैट माइट नॉट फेच यू गुड मार्क्स. पजल्स छोड़ दो, राइट, क्वांट्स यार छोड़ दो का मतलब ये नहीं कि पूरा छोड़ना है आपको, छोड़ दो का मतलब डू नॉट ट्राई टू गेट इनटू और नॉट ट्राई टू वेंचर इनटू न्यू पजल. अगर आपको कोई पजल नहीं आती है, कोई टाइप ऑफ पजल आपको नहीं आती है, प्लीज डू नॉट ट्राई टू पुट योरसेल्फ इनटू दैट पजल, छोड़ देना उसको, राइट. नई चीजें नहीं करनी है आपको. फिर उसके बाद हो गया क्वांट्स. क्वांट्स में मान लो आपको एल्जेब्रा नहीं आता, नंबर सिस्टम नहीं आता, प्रोबेबिलिटी नहीं आता, पीएनसी नहीं आता, ये सब चीजें नहीं आती है, प्लीज अपने हाथ इसमें मत डालना. नहीं आता तो छोड़ दे इसको. वैसे भी क्वांट के बारे में मैं वीडियो बनाने वाला हूं, आई विल बी टेलिंग यू कि क्वांट्स का इंपैक्ट कितना होगा और कितना नहीं होगा. इफ यू डोंट नो ज्योमेट्री, जस्ट कैन यू नो लीव दैट. फिर बात करते हैं वोकैबुलरी की. वोकैबुलरी करना मतलब बेवकूफी है, वोकैब के पीछे आप भागना भी मत, राइट. सो आई एम जस्ट गिवन यू 3 एग्जांपल्स फ्रॉम माय साइड. ये 3 चीजें हैं मेरी तरफ से. आई फील दैट इसके ऊपर अभी काम करना इज नॉट गोइंग टू बी फ्रूटफुल, राइट. सो जो चीजें आपको इंप्रूव करनी है वो क्या हो सकती है, आई एम गोइंग टू गिव यू कपल ऑफ एरियाज, आई एम गोइंग टू टेल यू कपल ऑफ चैप्टर्स और सेक्शंस जहां पे आपको मस्ट है कि भाई आपकी प्रैक्टिस होनी ही होनी चाहिए. The most important areas for next 7 days that you have to work for your CET is number 1, traditional logic. Yes, every single day you have to practice, practice and practice. मैंने पहले भी बोला था, बच्चे लोग प्रैक्टिस करते हैं, उनको लगता है कि यार मुझे तो ये आता है, मैं प्रैक्टिस नहीं करूंगा. बट यू हैव टू प्रैक्टिस दिस बिकॉज यू हैव टू काइंड ऑफ यू नो शार्पन इट अप. आपको उसको थोड़ा सा पॉलिश करना है, थोड़ा सा शार्प करना है. द मोमेंट यू ट्राई प्रैक्टिसिंग इट ऑन अ डेली बेसिस, द टाइम रिक्वायर्ड टू क्रैक वन पर्टिकुलर क्वेश्चन, इट मे बी ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन, कोडिंग, डीकोडिंग, यू नो इनइक्वालिटी, द टाइम गेट्स रिड्यूस्ड. तो जो पहले 4 मिनट में होता था वो अभी 2 मिनट में होगा. एंड यू हैव टू काइंड ऑफ स्टे विद द सेम जोन. यार रोज प्रैक्टिस करूंगा, ग्रीन बेसिस उठाया तो भी मेरा दिमाग काम करेगा, मैं इतनी प्रैक्टिस करूंगा. सो ट्रेडिशनल लॉजिक इज गोइंग टू बी नंबर 1 सेक्शन फॉर यू. देन कम्स विजुअल रीजनिंग. विजुअल रीजनिंग में बच्चे बोलते हैं बहुत इजी है, हो जाएगा, 20 आ जाएगा, 19 आ जाएगा, बट ट्रस्ट मी, कभी कभी विजुअल रीजनिंग अगर बम फटा सीईटी में तो प्रैक्टिस इज दी ओनली थिंग दैट विल हेल्प यू टू सर्वाइव. तो थोड़ा विजुअल रीजनिंग का भी आपको प्रैक्टिस करना ही चाहिए. सो एवरी डे मान लो 10-15-20 क्वेश्चन आपको इसके करने ही करने हैं. देन द मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज, डेटा एंड प्रिपरेशन. मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स,
most of the students are not able to do well in data interpretation. गलती कहाँ पे करके बैठते हो आप? आपको लगता है quants का मतलब पूरा का पूरा mathematics, that is not the correct thing. Your 50% quant is of data interpretation, right? मैंने data interpretation की strategy की videos बनाई हैं. इस video के end में वो आपको दिखेगी. You can have a look at those videos. थोड़ा शॉर्टकट पे ध्यान देना, थोड़ा कैलकुलेशन में ध्यान देना. कुछ नहीं होता यार, डीआईडीआई इज ऑल अबाउट कैलकुलेशन. केसलेट वेसलेट्स भी जो आते हैं सीटी में, दे आर ऑल कैलकुलेशन बेस्ड. सी केसलेट इज अ बिग टर्म टू बी वेरी ऑनेस्ट, बट सीट के केसलेट्स आर एक्चुअली ऑलवेज इजी, बस नंबर क्रंचिंग होती है. तो ट्रस्ट मी, योर 100% डीआई इज गोइंग टू बी नंबर क्रंचिंग, एंड नंबर क्रंचिंग यू हैव टू इंप्रूव. ये चीजें आप इंप्रूव कर सकते हो कि भाई स्पीड कैलकुलेशन इंप्रूव किया, पाई चार्ट कैलकुलेशन इंप्रूव किया, डिग्री टू परसेंटेज, परसेंटेज टू डिग्री, ये चीजें आपको इंप्रूव करनी है. दिस इज मस्ट, बिकॉज ये आपका स्कोर बढ़ाएगी. देन कम्स योर नेक्स्ट पॉइंट विच इज रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. सी आई एम नॉट सेइंग दैट रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में लोग बोलेंगे आपको पढ़ो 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 पढ़ो, बट आई ट्रस्ट मी, इवन इफ यू डू नॉट रीड बिलो द आरसी इन योर सीईटी पेपर, आउट ऑफ 15 यू कैन आराम से स्कोर 6 to 7 मार्क्स, माय गारंटी. चेक आउट माय स्ट्रेटजी वीडियोस ऑन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, यू विल बी एबल टू स्कोर 50% फॉर श्योर. तो अगर मैं इसको मार्क्स में अगर मैं इसको डालता हूं, सो दिस इज गोइंग टू बी 30 मार्क्स. सो या 30 ये हो गया, दिस इज गोइंग टू बी 25, दिस इज गोइंग टू बी अगेन 25, दिस इज गोइंग टू बी 15, राइट. So if you look at, and say, मान लो basic puzzles is also going to be important. Basic puzzles जो आते हैं, जहाँ पे हम बात करते हैं arrangements की बात करते हैं, जहाँ पे हम floor based matrix के बारे में बात करते हैं, तो यार 30 में से basic puzzle 15 होते ही होते, 15 questions आपके बनने ही बनने. तो अगर मैं ये पूरा slot देखता हूँ यहाँ पे, this entire slot is going to give you round about 110 marks. Okay, 110 marks. Now, which all these areas are problematic? The problematic areas are quants. तो आपका जो quants होगा, क्वांट्स अगर आपने नहीं करा तो भी चलेगा. क्वांट्स में क्वांट्स मैथ्स आता है, डेटा सफिशिएंसी आता है, डेटा कंपैरिजन आता है. देखो डेटा सफिशिएंसी के लिए भी आपको बहुत सारी चीजें करनी पड़ेगी, सो आई डू नॉट काइंड ऑफ एडवाइस दैट टू डू नाउ. तो ये बन गया आपके 25. इसके बाद आपका बन गया ग्रामर, ग्रामर पैरा जंबल वगैरह सब कुछ पकड़ के 35 मार्क्स यहाँ पे मैं पकड़ता हूँ. फिर आपके बचे हुए 15 पजल्स, ये टफ पजल्स आएंगे, ये पजल्स टफ होंगे, टाइम कंज्यूमिंग होंगे, करने के लिए बहुत ज्यादा टाइम लगेगा आपको. सॉरी यहाँ पे सीक्वेंस उल्टा हो गया. देख ना आपके 15 मार्क्स की क्रिटिकल रीजनिंग, यार क्रिटिकल रीजनिंग इज अ नो ब्रेनर. मतलब आया तो आया, नहीं तो नहीं आया, इसमें कुछ नहीं कर सकते, एक्यूरेसी का कोई गारंटी नहीं है. सो नाउ इफ यू लुक एट द कॉम्बिनेशन, 110 मार्क्स आउट हियर, 90 मार्क्स आउट हियर, व्हाट इज इन माय हैंड, व्हाट इज अंडर माय कंट्रोल, ये वाली चीज है. तो यार इसको रोज लेके बैठो, इसको मॉक के थ्रू सॉल्व करो, खुद की प्रैक्टिस करो, हैंडआउट से सॉल्व करो, किसी क्लास के बुक से सॉल्व करो, मेरी क्लास के बुक से सॉल्व करो, चलेगा, बट इसकी प्रैक्टिस रोज होनी ही चाहिए. अगर सिंपल सा कैलकुलेशन है, अगले 7 डेज में दीज आर गोइंग टू बी योर स्कोर ऑप्टिमाइजर टॉपिक्स एंड दीज आर गोइंग टू बी योर स्पीड ब्रेकर टॉपिक्स. नाउ 110 पे फॉर द फैक्ट ये इजी आता है, फॉर द फैक्ट ये थोड़ा मैनेजेबल है. अगर मैं यहाँ पे राउंड अबाउट आपकी मान लो, अगर मैं यहाँ पे राउंड अबाउट 80% की भी एक्यूरेसी पकड़ता हूँ, सो आई एम मेकिंग 88 मार्क्स यहाँ पे. और ये जो एरिया है विच इज थोड़ा सा टिपिकल, थोड़ा सा गंदा सा एरिया है, अगर मैं यहाँ पे 50% की भी आपकी एक्यूरेसी पकड़ के चलता हूँ, तो भी यहाँ पे आप 45 स्कोर करोगे, 133, यू आर 99.50 परसेंटाइल, यू आर प्लस प्लस, राइट. ठीक है, आई थिंक 99.7 तक आप चले जाओगे. सो अंडरस्टैंड, आई ऑलवेज से योर एंटायर सीईटी इज गोइंग टू बी अ गेम ऑफ स्पीड, अ बिट ऑफ एक्यूरेसी, बट क्लबिंग दिस टुगेदर द ओनली थिंग इज प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस. बिकॉज यार ये डम चीज है, बिकॉज यहाँ पे कुछ दिमाग लगाना नहीं पड़ता है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपका दिमाग चलना चाहिए, कैलकुलेशन आने चाहिए, प्रैक्टिस होनी चाहिए, क्वेश्चन देख के निकलते हैं, राइट. सो गाइस अगले 7 दिन आपको डेली बेसिस पे ये गधा मजूरी करनी ही करनी है, ये चीजों की प्रैक्टिस करनी ही करनी है. इफ यू आर रियली ट्राइंग फॉर टॉप 3 बी स्कूल्स, अगर आप इतना भी करते हो ना यार, इतना भी करते हो, आई कैन गारंटी यू टॉप 8 to 9 बी स्कूल इन मुंबई, वेर इन यू हैव good average salary of around about 6-6.5 lakhs, right? So this is something that I would advise you guys to do for next 7 days. If you have any question, you can put the comment on the video and try to work this way out. Okay guys, thank you so much for your time.